सभी दोस्तों को सलाम, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं आपका अपना सैम भाई हमारे चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही कर लें, क्योंकि हम रोज़ आपके लिए खास तंत्र से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं जो आपको किसी भी चैनल पे देखने को भी नहीं मिलेगी। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हम रोज़ आपको तंत्र से रिलेटेड वीडियो देते रहते हैं। उसी से रिलेटेड हम गाँव तंत्र से, कौवे के तंत्र से रिलेटेड आपको छोटे छोटे उपाय बता रहे हैं। दोस्तों, जो नॉर्मल प्रयोग है वो तो हम निःशुल्क रूप से यूट्यूब पर डालते ही रहेंगे, लेकिन दोस्तों बहुत से गुप्त प्रयोग और चमत्कारी प्रयोग है जो हम ऐसे निःशुल्क रूप से सार्वजनिक यूट्यूब पर नहीं डाल सकते। तो दोस्तों, अपनी आप राय दें कि हम उसका एक ग्रुप बनाएं या फिर जो हम पेड ग्रुप बनाते हैं उसी में इस कौवे तंत्र से रिलेटेड जो उपाय हैं उसको देना शुरू करें। दोस्तों, ये अपने कमेंट आप ज़रूर बताएं हमें, ठीक है। दोस्तों, आज का उपाय है, अगर छोटे बच्चे को खांसी हो रही हो तो उसको दूर कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, कौवे तंत्र से ये हमने लिया है प्रयोग, इसको करें और लाभ उठाएं। बच्चे की खांसी दूर करने का उपाय, इसका विधि विधान अच्छे से जान लें। यदि कौवे की बीट आपको मिल जाए तो उसको काले कपड़े में, जी हाँ दोस्तों, कौवे की बीट को काले कपड़े में रखकर उसकी एक आपको पोटली बना लेनी है, ताबीज़ टाइप, मतलब बच्चे के गले में डालना है उसको, ठीक है। थोड़े ही दिनों में बच्चे की खांसी निश्चित रूप से दूर हो जाएगी। यह छोटा सा प्रयोग है, इसको करें और लाभ उठाएं। अगर आपको हमारे वीडियो से थोड़ा सा भी लाभ हुआ है तो वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें, लाइक कमेंट ज़रूर करें, ठीक है। दोस्तों, मिलते हैं आपको एक अच्छी जानकारी के साथ अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।